अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं ऑन स्क्रीन विद शराज और मैं हूं आपका मेज़बान शराज अहमद। नाज़रीन, आपको सोशल मीडिया पर कुछ वीडियोस देखने को मिल रही होंगी जो कि मरी के हवाले से हैं। मरी में जैसा कि आप सब जानते हैं कि एक बर्फ़ का तूफ़ान आया हुआ है जिसकी वजह से मरी को आफतज़दा हुकूमत की जानिब से करार दे दिया गया है। और इस वक्त जो मरी से वीडियोस देखने को मिल रही हैं वो बहुत ज़्यादा जो हैं वो दर्दनाक हैं और बहुत देखकर जो है दिल को तकलीफ़ भी हो रही है और दिल खून के आंसू रो रहा है जो वहाँ पर इंसानी जानों का ज़िया हो रहा है। इस हवाले से इस वीडियो में मैं बात करूँगा और आपको बताऊँगा कि इस वक्त मरी की ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है और वहाँ पे जो सैर व तफरीह के लिए लोग गए थे, फैमिलीज़ गई थी, बच्चे गए हुए थे, उनमें से कितने लोग जो हैं जान की बाजी हार चुके हैं और जो वहाँ पे रेस्क्यू ऑपरेशन पाक आर्मी की जानिब से किया जा रहा है वो कब तक जारी रहेगा और वहाँ पर मरी के इस वक्त क्या ताज़ा तरीन सूरत हाल है, इस वीडियो में मैं आपको काफ़ी तफसील से इस हवाले से बताऊँगा। लेकिन वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आप सबसे मेरी जो है गुजारिश है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और आप चाहते हैं कि मैं इस तरह की अपडेट्स आपको बर वक्त पहुँचा सकूँ तो आप मेरे चैनल ऑन स्क्रीन विद शराज को लाजमी सब्सक्राइब कर लें ताकि मेरी आइंदा आने वाली तमाम तर वीडियोज़ का नोटिफिकेशन आपको बर वक्त मिल सके। तो नाज़रीन, वापस आते हैं वीडियो की जानिब और सबसे पहले मैं आगाज़ में जो है अपनी कंडोलेंसेस पेश करता हूँ उन लवाहिकीन के लिए और दुआ गो हूँ कि मरी में जितने भी जो लोग सैर व तफरीह के लिए गए थे, जो फैमिलीज़ वहाँ पर फंसी हुई हैं, अल्लाह ताला जल्द अज जल्द जो है उन्हें इस क़यामत से जो है वो निकाल दे और वो सही सलामत जो है और खैर व आफियत से अपने घर तक पहुँच जाएँ। आमीन। नाज़रीन, हुआ कुछ यूँ कि तकरीबन 48 घंटे से जो है मरी में जो लोग सैर व तफरीह के लिए जो फैमिलीज़ गई हुई थी वो अब जो है वहाँ पे क्योंकि मरी में जो बारिशें हैं वो बहुत ज़्यादा हो रही थी जिसकी वजह से बर्फ़बारी जो है वो भी बहुत ज़्यादा हो गई जिसकी वजह से मरी में जो है वो दर्जा हरारत जो है वो मनफी में चला गया और वहाँ पर शदीद किस्म की बर्फ़बारी होने लग गई जिसकी वजह से उसे जो है बर्फ़ का तूफ़ान का एक नाम दिया जा रहा है। जो स्नोफॉल थी वो स्नो स्टॉर्म की शक्ल जो है वो इख्तियार कर चुका है। इसके बाद नाज़रीन, गुज़िश्ता 24 घंटे से सोशल मीडिया पर काफ़ी वीडियोज़ आना शुरू हो गई जिनमें से ख़ुसूसी तौर पर मैं एक जिस वीडियो की बात करना चाह रहा हूँ वो है ASI नवीद की फ़ैमिली की, जिन्होंने पुलिस के महकमे को जो है अपनी गाड़ी से मैसेज करके बताया कि वो बहुत ज़्यादा जो है परेशान है और अपनी फ़ैमिली के साथ गाड़ी में महसूर होकर रह गए हैं और उन्होंने मदद की अपील की थी अपने डिपार्टमेंट से और अपनी पाकिस्तानी कौम से। लेकिन जब उनकी इमदाद के हवाले से कॉल को ट्रेस कर कर उन तक पहुंचा गया तो वहां पहुंचकर उनकी फ़ैमिली के साथ उनकी लाश ही बरामद हुई। तो ये बड़ा एक अफसोसनाक वाक़या है और इस तरह की दर्जनों वीडियोज़ हैं जो सोशल मीडिया पर जो हैं इस वक्त वायरल हो गई और गर्दिश कर रही हैं। जितने भी लोग वहाँ पर फंसे हुए हैं फैमिली के साथ, अपने बच्चों के साथ, दोस्त अहबाब के साथ, उनकी वीडियोज़ सामने आ रही हैं और वो जो है मदद की अपील कर रहे हैं हुकूमत की जानिब से और पाक आर्मी के लिए जो हैं वो बहुत ज़्यादा नारेबाजी कर रहे हैं कि पाक आर्मी और जो रेंजर्स के दस्ते हैं वो आएँ और उनको जो है इस मुश्किल वक्त से निकाल लें। तो नाज़रीन, जो वीडियोस वगैरह देखने में आ रही हैं इस हवाले से हुकूमत की जानिब जो है वो कड़ी तनकीद भी जो है वो की जा रही है कि बताया जा रहा है कि 4000 के करीब पार्किंग का जो इंतज़ाम है वो मरी के अंदर है, जबकि 1 लाख से ज़्यादा तकरीबन 1,25,000 जो है वो बताया जा रहा है कि गाड़ियाँ मौजूद हैं मरी के अंदर इस वक्त, जिसकी वजह से जो है मरी के दाखिली और ख़ारजी रास्तों को फ़िलहाल बंद कर दिया गया है और रेस्क्यू ऑपरेशन जारी है कि किस तरह इस जो मॉब है, जो रश बना हुआ है गाड़ियों का, इसको किस तरह जो है वो अब कंट्रोल कर कर जो है उसको अच्छे तरीके से फिर वापस ट्रैफिक की रवानी को जो है वो ठीक करना है। इस हवाले से अगर मरी के इंफ्रास्ट्रक्चर की बात किया जाए तो रोड का कोई मैप नहीं बनाया गया। जो पहले हुकूमतें थीं, जो मौजूदा हुकूमत है, उन्होंने सियाहत को लेकर बहुत बड़े बड़े दावे तो किए ही हुए हैं, लेकिन ये जो मरी में सब कुछ हो रहा है ये एक इसका मुंह बोलता सबूत है कि हुकूमत की जानिब से किसी तरह के जो है वो इक़दाम नहीं लिए गए। 4000 गाड़ियों की गुंजाइश के बावजूद 1,25,000 गाड़ियाँ जो हैं वो किस तरह मरी में एंटर हुई और वहाँ पे होटल्स में इतने ज़्यादा इंतज़ामात नहीं थे। उसके बाद लोगों को जो है किस तरह अकोमोडेट किया गया, वहाँ पर किसके कहने पर ये सारा कुछ किया गया। हुकूमत जो है वक्त से पहले उन्होंने जो है इस तरह के इक़दाम क्यों नहीं किए बर्फ़ की रोकथाम के लिए। अब क्योंकि नमक डाला जा रहा है, कहा जा रहा है कि सड़कों पर वहाँ पे ताकि जो है बर्फ़ पिघल जाए और जो गाड़ियाँ वहाँ पे धंसी जा रही हैं बर्फ़ के अंदर और जो बर्फ़ ने गाड़ियों को कवर किया हुआ है एक चादर की सूरत में, उसको निकालने के लिए जो है वो इक़दाम किए जा रहे हैं।
तो ये इक़दाम हुकूमत की जानिब से पहले क्यों नहीं किए गए। तो इस हवाले से हुकूमत पर कड़ी तनकीद की जा रही है। लेकिन लम्हा फ़िक्रिया इस वक्त जो है वो ये है कि जो लोग वहाँ पर फंसे हुए हैं और जो लोग इस दुनिया से चले गए हैं वहाँ पर, उन्होंने अपनी जान दे दी है ऑक्सीजन की कमी के बायस, गाड़ियों में महसूर होकर जो लोग मर चुके हैं, जो मुतअद्दिद वीडियोज़ जो हैं सोशल मीडिया पर वायरल हो रही हैं। और मैं इस वीडियो में जो है वो वीडियोस इसलिए शेयर नहीं करना चाह रहा क्योंकि ज़ाहिर है वो बहुत ज़्यादा जो हैं दिल दहला देने वाली वीडियोस हैं। अलबत्ता आप मेरे जो है वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर जाकर जो है आप मेरी उन वीडियोस को देख सकते हैं और आपको हर जगह वो सोशल मीडिया पर मिल जाएंगी वीडियोस। लेकिन मैं अपनी वीडियो में नहीं डाल सकता क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा अफसोस है जो वाक़यात जो हैं पेश आ रहे हैं। और जिस तरह एक गाड़ी के अंदर फैमिलीज़, छोटे छोटे बच्चे जो हैं वो मरे पड़े हुए हैं, उनकी लाशें पड़ी हुई हैं। अल्लाह ताला ये वक्त किसी को ना दिखाए, किसी माँ बाप को और पाकिस्तानी कौम को ये वक्त ना दिखाए। गलती कुछ हमारी भी है, हमारी कौम के जवानों की, हमारे कौम के कुछ वो कहते हैं ना सैर सयाहत की तफरीह करने वाले जो शौकीन लोग हैं, उनकी भी कुछ गलती है कि पहली हुकूमत की जानिब से और वेदर फोरकास्ट और बड़े बड़े जो इदारे हैं उन्होंने ये बता दिया था कि मरी में जो है बहुत ज़्यादा कड़ाके की सर्दी पड़ेगी, बर्फ़बारी भी बहुत ज़्यादा होगी, तो मरी का रुख ना किया जाए। इसके बावजूद जो है जो लोग हैं शौकीन हैं वो निकले और उन्होंने अब देख लिया है कि जब आपको किसी चीज़ से मना किया जाता है, जब आप वो काम करते हो तो फिर उल्टा आपको किस तरह इसका नुकसान उठाना पड़ता है। अब तक जो इतलात के मुताबिक मुझे पता लगा है तकरीबन 20 से ज़्यादा जो हैं लोग अपनी जान की बाजी हार चुके हैं और बाकी जो लोग हैं उनके लिए रेस्क्यू ऑपरेशन पाक आर्मी की जानिब से रेंजर्स के जो दस्ते हैं वो कर रहे हैं उनको रेस्क्यू करने के लिए। और जो वहाँ की सड़कें हैं उनको क्लियर करने के लिए जो है वो भी इक़दाम किए जा रहे हैं। बर्फ़ को सड़कों से किस तरह ख़त्म करना है और जो वहाँ पे गाड़ियाँ जो हैं धंसी जा रही हैं बर्फ़ की ओड़ में, तो उसको भी कवर करने के लिए, उसकी रोकथाम के लिए जो है वो इक़दाम जारी हैं। पाक फ़ौज, रेंजर्स और इसके अलावा जो दूसरे इदारे हैं सिक्योरिटी के, वो भी जो हैं लोगों की मदद करने के लिए मैदान में उतरे हुए हैं। उम्मीद ये की जा रही है कि जो अब तक हमारा नुकसान हो चुका है, जो कीमती जान की बाजियां लोग हार चुके हैं अपनी, तो ये मज़ीद जो है इसका डेथ टोल ज़्यादा ना हो, इसलिए रेस्क्यू ऑपरेशन को जो है वो तेज़ कर दिया गया है। और कह रहे हैं कि अगले 48 घंटे के अंदर जो है जल्द से जल्द इस ऑपरेशन को ख़त्म करके लोगों को सेफ़ हैंड अपने घरों तक पहुँचा दिया जाएगा, नहीं तो उन्हें सेफ़ जगह जो है वो मुंतकिल कर दिया जाएगा। इसके लिए हम मशकूर हैं पाक आर्मी के और रेंजर्स दस्तों के और जो भी महकमे इसमें जो हैं इक़दाम कर रहे हैं। आपको अल्लाह ताला जल्द से जल्द कामयाबी दे और जो वहाँ पर लोग फंसे हुए हैं हम उनके लिए भी दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला उनको जल्द से जल्द इस चीज़ से निकाले। और जो मरी में इतनी ज़्यादा बर्फ़बारी हो रही है, तूफ़ान आया हुआ है, वो भी अल्लाह ताला अपनी रहमत से ख़त्म कर दे और लोग जो हैं जल्द से जल्द अपने घरों को सही और हिफाजत से पहुँच जाएँ। और जो लोग इस दुनिया फ़ानी से चले गए हैं, अपनी जान की बाजी हार गए हैं, अल्लाह ताला उनकी कामिल मग़फ़िरत फ़रमाए, उनके घर वालों को सब्र जमील अता करे। नाज़रीन, ये वीडियो अगर आपको पसंद आई तो इस वीडियो को लाइक करें और मरी इंसिडेंट जो भी हो रहा है इस हवाले से रेस्क्यू ऑपरेशन और आगे जो भी अपडेट्स होंगी इस चैनल पर मैं आपको लम्हा ब लम्हा कवरेज देता रहूँगा। तो हमारे इस चैनल को लाजमी आप देखते रहें, सब्सक्राइब कर लें अगर आपने मेरे चैनल ऑन स्क्रीन को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। तो इंशाल्लाह आपसे फिर मुलाकात होगी। हमारे इस चैनल ऑन स्क्रीन विद शराज को देखते रहिए, हमें दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।